Hello friends, my name is Suvendra Pandey. Today I welcome you in my channel Galaxy Candy Educations. Today I am going to teach you about the chapter 1st, India Size and Location. It is a chapter of geography textbook of class 9th NCERT. So before starting this topic, today I am going to give you my introduction that I am Suvendra Pandey from class 9th of Bloomingbird Civil Academy School. So we can start our topic here. I have geography textbook of class 9th. It is NCERT textbook. So here our first chapter is India size and location. So let's start our topic. So first we go to our location. India is a vast country lying entirely in the northern hemisphere. The mainland is extended between a latitude 8 degree 4 inch north and 37 degree 6 inch north and a longitude 68 degree 7 inch east and 97 degrees 25 inch east. So here in the first paragraph it says that India is a vast country lying in the northern hemisphere. If we go through a world map, which is figure 1.1, you can see there that in the middle of the map there is an equator at 0 degree. It divided the whole world into a two equal part. The northern side is called northern hemisphere. The southern side is called southern hemisphere. Here India lies in northern hemisphere, means above the equator, means above 0 degree. The southern part of India, which is Gondwana land, the southern part, which is peninsular part, it start from 8 degree 4 inch north, from 8 degree 4 inch north to 37 inch 6 inch north, to 37 degree 6 inch north. You can see in the whole world map, and the longitudinal extent 68 degree 7 inch east to 97 degree 25 inch east. You can see in the world map. So let's go further. The Tropic of Cancer. Tropic of Cancer, which is lies just middle of the India. You can go through a page number. Page number 3, you can see. Here is the map of India given. You can see in the middle of India, here a Tropic of Cancer lies, which divided the India into two equal parts. So here one question will come in your exam. आपके exam में ये question confirm पूछेगा, ऐसी कौन सी latitudinal line है जो अपने भारत को, अपने India को two equal parts में divide करती है. तो आप बस बोल दीजिएगा Tropic of Cancer. अब इसकी degree पूछेगा, degree कितनी है? 23 degree 30 inch north. क्योंकि northern hemisphere में तो north रहेगा ही. The Tropic of Cancer. 23 degree 30 inch north divided the India, means divided the country in about almost two equal parts. India को Tropic of Cancer, जैसा मैंने अभी बताया कि दो equal parts में divide कर दे रहा है. To the southern and the western mainland, the Andaman and Nicobar Island and the Lakshadweep Island in the Bay of Bengal and Arabian Sea respectively. Andaman and Nicobar Island, let's go through a map in page number 3, which is the map of India. You can see in what you have given, the Andaman and Nicobar Island and the Lakshadweep of Iceland lie in the Bay of Bengal and Arabian Sea respectively. So you can see here in the Bay of Bengal here Andaman and Nicobar, Andaman or Nicobar Bay of Bengal Sea mein lies karte hain, aur Lakshadweep kis mein lies karta hai? Arabian Sea mein. Study the map carefully. You have to study the map to understand this whole chapter is based on map. ये पूरा chapter map पे ही निर्भर करता है. अगर आप map समझ गए तो ये chapter आप समझ जाएंगे. तो अगला topic हमारे पास क्या है? Size. The landmass of India has an area of 3.28 billion square kilometer. जो लैंड मास है इंडिया का, जो टोटल लैंड मास है इंडिया का 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है. इसका जो एरिया है मेन लैंड का 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है. और यहाँ पे क्या दिया है, इंडिया टोटल एरिया अकाउंट इज फॉर अबाउट 22.4% ऑफ द टोटल जियोग्राफिकल एरिया ऑफ द वर्ल्ड. जो इंडिया का ये जो टोटल एरिया है 2.4% टोटल जियोग्राफिकल एरिया है वर्ल्ड का. और आगे पढ़ते हैं, इंडिया इज द सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड
इंडिया लैंड बाउंड्री इज अबाउट 15,200 किलोमीटर एंड द टोटल लेंथ ऑफ द कोस्ट लाइन ऑफ द मेन लैंड इंक्लूडिंग अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड एंड लक्षद्वीप आइसलैंड इज 7,516.6 किलोमीटर अकॉर्डिंग टू NCERT। जो इंडिया का जो मेन लैंड है, मतलब अगर हम इसको छोड़ दें, कोस्ट लाइंस को छोड़ दें, जो है अंडमान निकोबार आइसलैंड और लक्षद्वीप आइसलैंड को छोड़ दिए, तो टोटल लैंड मास है 15,200 किलोमीटर। इसकी जो लैंड बाउंड्री है, ये जो लैंड बाउंड्री होती है, ये टोटल इसकी लेंथ है 15,200 किलोमीटर। अगर हम इसको लें तो इसकी जो टोटल लेंथ है वो है 7,516.6 किलोमीटर लॉन्ग। अब हम बात करें, इसमें एक और स्टेटमेंट दिया है, इंडिया इज द 7th लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड। हियर इन अ पेज नंबर 2, इन पेज नंबर 2 फिगर 1.2 यू कैन सी द अरेंजमेंट ऑफ द कंट्री। हियर ग्राफ इज गिवन विच द अरेंजमेंट ऑफ द कंट्री अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन इन अ टर्म ऑफ एरिया। यहां पे सबसे लार्जेस्ट कंट्री रशिया है और 7th पोजीशन पे हमारा इंडिया है। देखिए यहाँ पे रिस्पेक्टिवली बना हुआ है, एक एक इंच, एक एक चीज नाप के यहाँ पे बनाया गया है। सबसे पहले सबसे बड़ा इन कंट्री क्या है, रशिया, फिर कनाडा, फिर USA, फिर चाइना, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, फिर इंडिया, यानी 7th पोजीशन पे अपना भारत है। फिर इंडिया इज बाउंडेड बाई अ यंग ओल्ड माउंटेन इन अ नॉर्थ वेस्ट एंड अ नॉर्थ ईस्ट। जो इंडिया का जो ये नॉर्थ वेस्ट है, ये पार्ट जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से नॉर्थन पार्ट में जाता है, ये बाउंडेड है, मतलब घिरा हुआ है यंग ओल्ड माउंटेन से। फॉर एग्जांपल हिमालयाज यंग ओल्ड माउंटेन है, वो बाउंडेड है अपना भारत पूरा ऊपर वाला जो नॉर्दर्न पार्ट है, वो बाउंडेड है किससे, यंग ओल्ड माउंटेन से। और आगे इसमें क्या कह रहा है, आगे पढ़ते हैं, फ्रॉम गुजरात एंड अरुणाचल प्रदेश देयर इज अ टाइम लैग ऑफ 2 आवर्स। जो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश है, इसमें 2 घंटे का डिफरेंस है, मतलब 2 घंटे ज्यादा पहले यहाँ पे सूरज उग जाता है। हेंस अलोंग द स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया 82° 30' ईस्ट पासिंग थ्रू मिर्जापुर इन उत्तर प्रदेश। जो मिर्जापुर है, यहाँ पे हमारा जो स्टैंडर्ड मरेडियन ऑफ इंडिया है, स्टैंडर्ड मरेडियन ऑफ इंडिया मीन्स ये ऐसा मरेडियन है जिससे हम लोग अपना टाइम मान के चलते हैं। आप मैप में देख सकते हैं पेज नंबर 3 पे स्टैंडर्ड मरेडियन ऑफ इंडिया पास करता है मिर्जापुर से उत्तर प्रदेश में। यही एक मरेडियन है जिससे पूरे कंट्री का टाइम निर्भर है। क्यों इसको लिया गया है, जैसे कि इंडिया में कई मेरिडियन पास होते हैं, कई टाइम मेरिडियन पास होते हैं, पर हम लोग को अपनाना एक है जो सबसे परफेक्ट है। तो हम लोग का स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है, जो पास होता है 82° 30' ईस्ट से, उसी को अपनाना सही था, इसलिए हम लोगों ने वो टाइम लिया। अब हमारा अगला टॉपिक जा रहा है इंडिया एंड द वर्ल्ड। सो इंडिया लैंड मास हैज अ सेंट्रल लोकेशन बिटवीन अ ईस्ट एंड अ वेस्ट एशिया। इंडिया इज द साउथर्न एक्सटेंड इन अ एशियन कॉन्टिनेंट। द ट्रांस इंडियन ओशियन रूट विद कनेक्ट द कंट्रीज ऑफ यूरोप एंड अ वेस्ट द कंट्री ऑफ ईस्ट एशिया प्रोवाइड अ स्ट्रेटेजिक सेंट्रल लोकेशन इन इंडिया। अब इस पैराग्राफ में कह क्या रहा है, ध्यान से सुनिए। इंडिया 7th पोजिशन लार्जेस्ट है, ये कहाँ पे पाया जाता है, एक पेनिसुलर इंडिया है, ये पेनिसुलर पार्ट है, कहाँ से, 3 सी से घिरा हुआ है, बे ऑफ बंगाल, इंडियन ओशन और अरेबियन सी। जब ये 3 सी से जुड़ा हुआ है, जो इसके कोस्टल पार्ट हैं, ये हमारी मदद करते हैं कनेक्ट होने में किससे, यूरोपियन देशों से कनेक्ट होने में मदद करते हैं। अगर हम यूरोपियन देश से कनेक्ट रहेंगे तो हमारे ट्रेड में आसानी होगी, ज़्यादा फायदेमंद है हमारे भारत के लिए। अब हमारा अगला टॉपिक यहाँ पे जा रहा है इंडिया एंड अ नेबर कंट्री। अब आप इंडिया और उसके नेबर कंट्री, अगर आपको ये पता लगाना है, देखना है, तो फिगर 1.5 में देख सकते हैं, पेज नंबर 5 में, इसमें साफ साफ दिखाया है इंडिया साथ ही साथ उसके कुछ नेबरिंग कंट्री। ये पूरा मैप है, आप इसको स्टडी कर लीजिए, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो हम आगे और पढ़ाते हैं, इंडिया ऑक्यूपाइड एंड इम्पॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पोजिशन इन साउथ एशिया। इंडिया हैज 29 स्टेट्स, 7 यूनियन टेरेटरीज,
इंडिया के पास 29 स्टेट है और 7 यूनियन टेरिटरीज है. इंडिया शेयर्ड इट्स लैंड बाउंड्री विद पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान इन द नॉर्थ वेस्ट. पाकिस्तान और अफगानिस्तान नॉर्थ वेस्ट में है, इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो शेयर करते हैं अपनी लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं इंडिया से. फिर चाइना नेपाल एंड भूटान इन द नॉर्थ. चाइना नेपाल एंड भूटान इन द नॉर्थ. फिर आगे क्या कह रहा है, म्यांमार एंड बांग्लादेश इन ईस्ट. म्यांमार एंड बांग्लादेश इन ईस्ट. और फिर आगे क्या कह रहा है, आवर साउदर्न नेबर्स इन अ सी. सो हमारे कुछ जो ऐसे नेबर्स हैं जो चारों तरफ से पानी से घिरे हुए हैं, मतलब कि वो पूरे आइसलैंड है, वो भी एक कंट्री है. जो हमारे साउदर्न नेबर्स हैं वो है श्रीलंका एंड मालदीव्स. श्रीलंका और मालदीव्स कोस्ट लाइन नेबर्स हैं जो हम लोग की सी में बगल में पाए जाते हैं, ये भी हमारे नेबर कहलाएंगे. तो यहीं तक था हमारा चैप्टर. तो आप, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक. सो वन थिंग आई गिव यू एज अ होमवर्क, आपको एक होमवर्क देना चाहते हैं कि आप पता लगाइए जो फाइंड आउट दिया है पेज नंबर फोर पे जो फाइंड आउट दिया है वो आप फाइंड करके हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर उसका आंसर बताइए. और पेज नंबर टू पे जो फाइंड आउट दिया है वो भी करके दिखाइए. और इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं. चलिए आपको एक दो इम्पॉर्टेंट फैक्ट है वो आपको बता देता हूँ. सिंस द ओपनिंग ऑफ स्विस कैनाल इन 1869 इंडिया डिस्टेंस फ्रॉम यूरोप हैज बीन रिड्यूस्ड बाय 7000 किलोमीटर. एक स्विस कैनाल है जिसके ओपन होने की वजह से इंडिया और यूरोप के बीच का डिस्टेंस कम हो गया है. कितने से? 7000 किलोमीटर से. एक और डिड यू नो है, बिफोर 1947 देयर वाज अ टू टाइप ऑफ स्टेट, द प्रोविंसेस एंड द प्रिंसली स्टेट. 1947 से पहले इंडिया के पास सिर्फ दो स्टेट थे, एक प्रोविंसेस स्टेट थे, एक प्रिंसली स्टेट थे. प्रोविंसेस स्टेट ब्रिटिश के द्वारा रूल किया जाता था, प्रिंसली स्टेट रूलर्स के द्वारा, राजा महाराजा के द्वारा रूल किया जाता था. बस आपका इस चैप्टर में इतना ही है. एक और जो फर्स्ट पेज नंबर पे है, एक और डिड यू नो दिया है, यहाँ पे दिया है, द साउदर्न मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया यूनियन इंद्रपंथ. ये जो इंद्रपंथ है ये साउदर्न मोस्ट पॉइंट था इंडिया का, पर सुनामी 2004 में सुनामी आने के कारण वो डूब गया है. तो ये डिड यू नो है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखने चाहिए, ये सब एग्जाम में आ सकता है. I hope you understand this topic. If you understand this topic, please subscribe my channel and like this video and share and comment.